नमस्कार, मु बरखा आज आपण आम चैनल स्वागत करुच्ची। आज आम आलोचना करबा घुंगुड़ी मारिबार कारण कौन एवं तापई कि कौन सबू घरोई उपचार अच्छी। किंतु एबे जदि आपण आम चैनल को सब्सक्राइब करना ताहले सब्सक्राइब कर नियंतु। भूलिबेनी बेल बटन ने क्लिक करिया को। बेल बटन ने क्लिक कले आपण नोटिफिकेशन पाई परिबे हमर अपकमिंग वीडियोज रा। एवं आपण को जदि आम वीडियोस पसंद आछि ताहले लाइक कमेंट शेयर करिया को भूलिबेनी। ता सहित आपण आमको फेसबुक इंस्टाग्राम एवं ट्विटर रे फॉलो मध्य करंतु। तो चलंतु जानिबा घुंगुड़ी मारिबार कारण कौन। तो प्रथम कारण होची जदि आपण को ओजन दरकार टू अधिक रहउची ताहाले आपण को स्वास्थ्य उपरे खराब प्रभाव पड़ी थाए एवं आपण राति सोइला बेले आपणकर घुंगुड़ी होइथाए। द्वितीय जिनस होची जदि आपण दिन जाक भितरे किंबा राति सोइबा आगुरु अधिक मात्रा रे मद पीबे ताहाले आपणक श्वास नली खराब होइथाए एवं आपणकर राति रे घुंगुड़ी होइथाए। तृतीय जिनस होची जदि आपणकु ठंडा काश कफ ज्वर होइची एवं सेथि पई कि आपणक नाक बंद होई जाईची ताहाले मध्य आपणकर घुंगुड़ी होइथाए। तापर जिनस होची जदि आपणकु राति रे ठीक से निद होनी आपण जेतेबेले भी सोइबे सेतेबेले आपणकर घुंगुड़ी होइथाए। तापर जिनस होची जदि आपण ठीक पोजिशन ने न सोइबे ताहाले मध्य आपणकर घुंगुड़ी होइथाए। सेथि पई जदि आपण सीधा होइकी सोइचंती पिठी रे ताहाले सेमिति सुअंतु नाही, सब बेले गोटे कड़ माड़िकी शुअंतु। तापर जिनस होची महिला मानकर जेतेबेले मेनोपोज होइथाए सेतेबेले सेमानकर घुंगुड़ी होइथाए। तापर जिनस जदि आपनको बयस 60 वर्ष रु अधिक ताहाले मध्य आपणकर घुंगुड़ी होइथाए। शेष जिनस होची जदि आपण आस्थमा रोगी किंबा श्वास रोगरु पीड़ित अछंती ताहाले मध्य आपणकर घुंगुड़ी होइथाए। तो एबे जाके आमे जानिले कि घुंगुड़ी हबार कारण कौन। तो चलतु जानिबा जदि हमर घुंगुड़ी होइची ताहाले किपरि आमे ताकु भलो कर परिबा। तो प्रथम उपाय होची जदि आपनकर ओजन दरकार टू अधिक अछि ताहाले आपण ओजन कमे को चेष्टा करंतु। आपनको ओजन जेतिकी दरकार सेतिकी रहबा आवश्यक हेले आपनकर राति रे घुंगुड़ी होई न थाए। द्वितीय जिनस होची जदि आपण सीधा होइकी पिठी रे सोचंती ताहाले पिठी रे न सोइकी आपण गोटे कड़ माड़िकी शुअंतु हेले आपणकर केबे भी हेले घुंगुड़ी होई न थाए। तृतीय जिनस होची जदि भी आपण कड़ माड़िकी सोइचंती हेले भी आपणकर घुंगुड़ी होइची ताहाले मुंड तळे दुईटा खंडे तकिया देकी सोइबे ताकि मुंडटा आपण टिके उठिकी रहइबो। मुंडटा जेतेले उठिकी टिके रहइबो सेतेबेले आपणकर घुंगुड़ी आउ होई न थाए। तापर जिनस होची सबु बेले चेष्टा करिबे मद न पीवा पे। मद स्वास्थ्य पे हानिकारक होइताए। सेथि पई जदि भी आपणकर अभ्यास अछि मद पीवा ताहाले अल्प करिकी पियंतु नहले आपणकर घुंगुड़ी होइताए एवं आपणकर स्वास्थ्य उपरे बहुत खराब प्रभाव पड़ी थाए। तापर जिनस होची जदि आपणकर सिगरेट टाणिबा अभ्यास अछि ताहाले ताकू मध्य छाड़ंतु। ताकू जदि आपण न छाड़िबे ताहाले आपणको फुसफुस उपरे बहुत खराब प्रभाव पड़ी थाए एवं आपणकर घुंगुड़ी होइताए। सेथि पई कि आपण सब बेले चेष्टा करिबे सिगरेट न टाणिया को। सिगरेट टाणिले आपणकर घुंगुड़ी होइताए। तापर जिनस होची सब बेले चेष्टा करिबे ठीक सोइबा पई। आपणको 6 रु 8 घंटा निश्चित भाव में सोइबार अछि। 6 रु 8 घंटा जदि आपण राति रे न सोउचंती ताहाले मध्य आपणकर घुंगुड़ी होइताए। तापर जिनस होची सबु बेले सोइबा आगुरु किंबा दिन जाक भितरे विटामिन सी रो खाद्य खाइबे। विटामिन सी रो खाद्य खाइले आपणकर घुंगुड़ी होई न थाए। तापर जिनस होची जदि आपणकर रेगुलर बेसिस रे घुंगुड़ी होची
ताहले रातिरे जदि आपण क्षीर दही एही प्रकार कौनसी भी जिनस क्षीर जातीय खाद्य खाउचंती ताहले ताकू खाइबा बंद कर दियंतु। ता सहित आपण जदि लेट नाइट रे सोउचंती ताहले आपण केबे भी हेले अधिका मात्रा रे खाइबेनी। अधिका खाइले आपणकर घुंगुड़ी होई थाए। जे हमें जानिले कि घुंगुड़ी हबार कारण कौन एवं तापई कि कौन सब घरोई उपचार अच्छी। तो आज एतिकी आपण सहित पुणी देखा हबो। किंतु एबे जाके जदि आपण आम चैनल को सब्सक्राइब करना ताहले सब्सक्राइब करनियंतु। भूलिबेनी बेल बटन ने क्लिक करिया को। बेल बटन ने क्लिक कले आपण नोटिफिकेशन पाई परिबे हमर अपकमिंग वीडियोज रा। एवं आपण को जदि आम वीडियोस पसंद आछि ताहले लाइक कमेंट शेयर करिया को भूलिबेनी। ता सहित आमे जहाँ भी उपाय कहलु से मध्यरु कौनसी भी गोटे किंबा जोड़े करंतु एवं आपण एक्सपीरियंस आम सहित कमेंट सेक्शन में शेयर करंतु। ता आज पे एतिकी रहुची। नमस्कार।